अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। और यार कभी इस्तिगफार की फजीलत तो देखो, जब तक कोई इस्तिगफार करता रहता उस पर अजाब नहीं आता, जब तक कोई इस्तिगफार करता रहता उसे सजा नहीं मिलती। मुझे कह लेने दीजिए, जब तक कोई इस्तिगफार करता रहता है उसके पर्दे नहीं खुलते, जब तक कोई इस्तिगफार करता रहता है उसे उसके जुर्मों पर सजा नहीं होती। शैतान ने कहा था कि है मेरे रब, मुझे तेरे इज्जत और जलाल की कसम, जब तक इन बंदों के जिस्मों में रूहें हैं मैं इन्हें गुमराह करता रहूंगा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, मुझे भी अपनी इज्जत और जलाल की कसम, जब तक वो मुझसे इस्तिगफार करते रहेंगे मैं भी इन्हें माफ करता रहूंगा। इन्हें माफी होती रहेगी जब तक ये इस्तिगफार करते रहेंगे।